नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सिद्धार्थ। आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल मेडिसिन न्यूज़ में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इस जाने माने कफ सिरप के बारे में, इस मेडिसिन के बारे में, जिसका नाम है टोरेक्स एपी सिरप। टोरेक्स एपी सिरप टोरक कंपनी का बहुत ही शानदार बेहतरीन प्रोडक्ट है। सर्दी, खांसी, जुकाम, इन सभी दिक्कतों में, इन सभी बीमारियों में आप लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में इसी कफ सिरप के बारे में बात करने वाले हैं। टोरेक्स एपी का नाम आपने पहले भी सुना होगा, बहुत सारे लोगों ने पहले भी इसका इस्तेमाल किया होगा, बहुत सारे लोग इस्तेमाल करने वाले होंगे, तो उन्हीं के लिए आज हमने वीडियो बनाई है। बात करेंगे टोरेक्स एपी कफ सिरप के बारे में, इसके होने वाले बेनिफिट लाभ के बारे में, किस किस रोग में आपको इसका इस्तेमाल करना है, किस तरीके से करना है, क्या इसका प्राइस है, क्या इसकी कंपनी है, इन सभी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में आज हम लोग बात करने वाले हैं। दोस्तों, टोरेक्स एपी सिरप आपको किसी भी केमिस्ट शॉप पर, रिटेल शॉप पर आसानी से मिल जाएगा। कहीं से भी आप इसे खरीद सकते हैं, परचेज कर सकते हैं। ये ऑनलाइन भी अवेलेबल है, ऑनलाइन भी आप इसे परचेज कर सकते हैं, मंगवा सकते हैं। अब दोस्तों, बात करेंगे टोरेक्स एपी कफ सिरप के बारे में, इसके होने वाले बेनिफिट के बारे में। बहुत सारे लोगों को खांसी की समस्या रहती है, बलगम वाली खांसी, सूखी खांसी, या फिर सांस की समस्या रहती है। बार बार थोड़ा सा भी काम करते हैं तो उन्हें सांस की समस्या आने लग जाती है। छाती में जमावट, बलगम की समस्या रहती है, जुकाम की समस्या रहती है। इन सारी समस्याओं में आप लोग इस कफ सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं, इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। ये मेडिसिन आपके फेफड़ों में जमी हुई बलगम, कफ को मेल्ट करके आपको रिलीफ देती है, आपके फेफड़ों को तंदुरुस्त बनाती है और आपको दोबारा खांसी भी नहीं होने देती। ये बहुत ही अच्छा कफ सिरप है, लगातार इस्तेमाल किया जाए तो आपको बहुत ही अधिक इसके फ़ायदे देखने को मिल सकते हैं। अब दोस्तों, बात करेंगे इसके अंदर डले हुए कंपोनेंट के बारे में। तो दोस्तों, इसमें एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड के साथ पड़ा हुआ है 15 mg में, लिवोसिट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड पड़ा हुआ है 0.8 mg में, गुइफेंशन डला हुआ है 50 mg में, फिनाइलफिनामिन हाइड्रोक्लोराइड के साथ पड़ा हुआ है 5 mg में। फ्लेवर्ड बेस में ये सिरप आपको मिल जाएगा। ये जो सारे कंपोनेंट हैं, ये जो सारी चीज़ें इसके अंदर डली हुई हैं, ये आपकी चेस्ट की कंजक्शन को दूर करते हैं, आपकी जो छाती की जमावट है उसे दूर करते हैं, साथ में आपकी जो कफ़ की समस्या है यानी कि खांसी की समस्या है उसे भी ख़त्म करते हैं हमेशा हमेशा के लिए। बात करेंगे इसके प्राइस के बारे में, तो 85 रुपीज़ एंड 50 पैसे यानी कि 85 रुपये और 50 पैसे में आपको कहीं से भी 100 ml की बोतल मिल जाएगी। कहीं से भी आप इसे ख़रीद सकते हैं, परचेज़ कर सकते हैं। एक्सपायरी की बात करें तो लगभग 2 साल की इसमें आपको एक्सपायरी मिल जाती है। हमेशा एक्सपायरी देखने के बाद ही मेडिसिन का इस्तेमाल करें, क्योंकि अगर आप एक्सपायरी हुई मेडिसिन का इस्तेमाल करते हैं तो मेडिसिन आपको फ़ायदे की जगह नुकसान भी पहुँचा सकती है। टोरक फार्मास्यूटिकल कंपनी का बहुत ही शानदार बेहतरीन ये प्रोडक्ट है। अब दोस्तों, बात करेंगे इसका यूज़ करने का क्या तरीका है, किस तरीके से आपको इसका इस्तेमाल करना है ताकि आपको इस मेडिसिन का अधिक से अधिक बेनिफिट, अधिक से अधिक फ़ायदा मिल सके। दोस्तों, इस कफ सिरप का आपको यूज़ करने का तरीका, 1 चम्मच सुबह 1 शाम को इसका यूज़ करना है। दिन में 2 बार गर्म पानी के साथ अगर आप इसका सेवन करते हैं तो आपको इस मेडिसिन का और अधिक फ़ायदा मिलेगा और अधिक लाभ देखने को मिलेगा। ये बहुत ही शानदार बेहतरीन मेडिसिन है। अब बात करेंगे दोस्तों इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो दोस्तों, बहुत सारे लोगों को इसे लेने के बाद हाथों का कपकपा होना यानी कि हाथों का कांपना, शरीर का कांपना, ये सारी समस्याएं सामने आ सकती हैं। तो अगर आपको ये सारी समस्याएं आती हैं तो आप अपने डॉक्टर से, अपने चिकित्सक से सलाह ले सकते हैं, परामर्श ले सकते हैं, उसके बाद ही आप इसका इस्तेमाल करें। तो दोस्तों